हेलो दोस्तों, तो फिर से एक नंबर में आप सबका स्वागत दोस्तों। तो आज हमारे पास हमारा महाराष्ट्रियन खाना है दोस्तों। तो सबसे पहले महाराष्ट्रियन खाने में स्पेशल आएगा पिठला आएगा दोस्तों, रोटी है, पूरनपोली हमारी महाराष्ट्रियन। यहाँ पे मोती चूर के लड्डू या बूंदी के लड्डू बोलो, ये क्रिस्पी वाली बूंदी के लड्डू है दोस्तों। तो ये कड़क क्रिस्पी वाले होते हैं, मतलब क्रंची क्रंची। यहाँ पे खाखरा रखा है, ये गुजराती आइटम एक ही है। और यहाँ पे है करंजी गुजिया बोलते हैं हिंदी में, जो हम मराठी में करंजी बोलते हैं दोस्तों। तो आज मोस्टली हमारा महाराष्ट्रियन खाना फूड फीस्ट है दोस्तों। चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं विद दिस मीठा दोस्तों। तो ये बहुत ही क्रंची सा लड्डू होता है, मतलब एकदम क्रिस्पी वाली बूंदी है। और इसको पाक में ये किया है, बनाया है, बहुत टेस्टी, बहुत बढ़िया। इसे हिंदी में क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों। पिठला इसके साथ में दोस्तों प्याज बहुत अच्छा लगता है, बट मेरा गला ख़राब है दोस्तों, इसलिए मैं अवॉइड कर रहा हूँ प्याज खाना। मौसम भी ख़राब है। बस मुझे ये सब्जी मिल जाए और कुछ नहीं चाहिए दोस्तों रोटी के साथ। गांव साइड में जितने भी लोग दोस्तों ये खाते हैं ना, तो सब लोग बाजरे की रोटी के साथ खाते हैं, बट हम लोग रोटी के साथ एंजॉय करते हैं। या फिर ये बाजरे की रोटी ज्वार की रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है। मुझे समझ नहीं आ रहा था क्या खाऊँ क्या नहीं। गांव से आए हो दोस्तों, मैं हाल ही में गांव गया था थोड़े दिन के लिए। जब भी गांव से आता हूँ तो थोड़ा स्ट्रेस बर्ड हो जाता है दोस्तों। वेलकम भाई, वेलकम। तो ये पिठला के साथ रोटी। आप लोगों ने कभी महाराष्ट्रियन सब्जी खाई के कमेंट्स में बताना। आज ज़्यादातर आइटम मीठे है, जैसे लड्डू है, करंजी है दोस्तों, गुजिया, और यहाँ पे पूरनपोली है। खाने में क्या है मेरे लाइव में पूछ रहे दोस्तों। तो ये पिठला है, महाराष्ट्रियन पिठला होता है, इसे बोलते हैं। महाराष्ट्रियन पिठला के साथ में ये करंजी गुजिया हिंदी में बोलते हैं। खाखरा रखा है, यहाँ पे लड्डू है, ये पूरनपोली है, और उसके साथ में खाने के लिए रोटी भी है। तो यही आज का खाने वाला अपना मकबैंग होने वाला है। तो फिर से एक लड्डू खाया जाए। ये लड्डू बहुत ही अलग ही बेस्ट ही है दोस्तों, मतलब से क्रंची क्रंची वाले हैं। जो हम नमकीन में बूंदी खाते हैं ना, वो वाले बूंदी के लड्डू हैं, जिसे पाक में बनाया। खाकरा। लाइव को लाइक ज़रूर करिए दोस्तों। मैं उतना फ़ैन नहीं हूँ खाकरे का, बट क्या, मैं गांव गया था तो मुझे गांव से मिला ही है। मेरी भाभी ने मतलब मुझे खाने की चीज़ें दी थी, उसमें ये खाकरा भी था। तो मैं सोचा चलो वीडियो में ले लेंगे। नहीं जम रहा है। खाकरा जो है ना, मूंगफली की चटनी के साथ बहुत बढ़िया लगता है।
अब मुझे लग रहा है पूरन पोली खानी चाहिए। इसे ना घी के साथ खाया जाता है दोस्तों, गरम गरम, बट मैं आज ऐसे ही खा रहा हूँ। घी या फिर कटाची आमटी होती ना, बहुत ज़्यादा मीठा खाया ना शुगर बढ़ती है दोस्तों। ये नीचे वाला अलग पार्टी जिसमें सिर्फ आटा आटा होता है दोस्तों, ये नहीं खाऊंगा मैं। मैं बहुत जल्दी जल्दी खाता हूँ ना। ज़रूर कभी खाना दोस्तों ये पिठला, महाराष्ट्रियन पिठला जो होता है ना, आप इसकी रेसिपी यूट्यूब पे सर्च कर लेना, बहुत बढ़िया, मतलब सिंपल सी रेसिपी होती है, ईजी होती है। और ये ना फार्मर्स लोग बहुत खाते हैं, जो महाराष्ट्रियन फार्मर्स होते हैं ना, गांव वाले लोग बहुत खाते हैं। ये जो घर में चीज़ें अवेलेबल उसमें बनती है, बहुत सिंपल सी है। मुंबई में बारिश कम हो गई है, बट हवा बहुत चल रही है, बाहर बहुत हवा है, बहुत ज़्यादा। इस बात है नहीं, सिग्नल आता है कि आपका पेट भर गया है। मैंने ना कल एक शॉर्ट वीडियो देखा था पानीपुरी का, जिसमें इधर से फूंक मारते हैं तो तेल ऑयल बाहर आता है। तो मुझे यही देखना था कि ये सेका हुआ है कि फ्राई सेका हुआ है, जिसमें से ऑयल बाहर नहीं आया। मैंने कल शॉर्ट वीडियो देखा था, जैसे कि ऐसी पानीपुरी पकड़ते हैं वो लोग, ऐसा फूंक मारते तो पीछे से पूरा तेल बाहर निकलता है। मेरे पास पूड़ी है, मैं देखूँगा, ज़रूर ट्राई करूँगा वैसा वाला, बट खाकरा सेका हुआ होता है, खाकरे को फ्राई नहीं करते। नहीं, ये स्पाइसी वाला है, ये स्पाइसी होता है। खाकरा खाकरा स्पाइसी है। ये लड्डू मीठे है, ये मीठा है, पूरन पोली मीठी थी। ये स्पाइसी होता है, ये महाराष्ट्रियन सब्जी होती है स्पाइसी। पिठला पिठला बोलते हैं इसे, पिठला।
और ये खाखरा गुजराती है, गुजराती फूड है ये खाखरा, जो मसालेदार होता है। तो दोस्तों लगभग मैंने सारा ख़त्म तो कर दिया दोस्तों, जितना मुझे खाना था ख़त्म हो गया है दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा अपने ज़रूर बताना। चैनल पर नए जुड़े प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय दोस्तों।